मेरी ओर से आप लोगों को प्रणाम। जायफल और दालचीनी को बराबर मात्रा में लेके उसको मिक्सी में डाल के बारीक कर लिए। बारीक कर लिए क्या करना है, उसको बारीक करके क्या है, एक डब्बे में रख लिए। रोज़ कंटू ज़रा उसके अंदर शहद मिला के चाटने से भी ऐसे भी कम होता है। और ज़रा नहीं तो आप काढ़ा भी करके पी सकते हैं। थोड़ा पानी में वो डाल के काढ़ा कैसे पानी उबल के वो पीने से भी हमारे जुकाम में आराम होता है। करके देखिए। प्रणाम।